क्लास में सर आए और बोले, बच्चों, जिसने होमवर्क नहीं किया वो खड़ा हो जाए। सारी क्लास चुप, बस एक छोटा बच्चा धीरे से खड़ा हुआ। सर बोले, क्यों बेटा, होमवर्क क्यों नहीं किया? बच्चा बोला, सर मैंने किया था, पर मम्मी ने बोला पहले खाना खा लो वरना दिमाग नहीं चलेगा। सर बोले, तो फिर? बच्चा बोला, फिर खाना खाया, नींद आ गई। नींद में दिमाग चला, लेकिन कॉपी नहीं चली सर। पूरी क्लास ठहाके लगाने लगी। सर भी हंसते हुए बोले, तू तो अगला कपिल शर्मा बनेगा।